ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀਜ਼ਾ ਨੌਲੇਜ, ਅਤੇ ਵੀਜ਼ਾ ਨੌਲੇਜ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਚਾਹਲ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਪਾਸਪੋਰਟ 'ਤੇ ਹੈ ਕਿ ਪਾਸਪੋਰਟ ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਈਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਵੀਡੀਓ ਥੋੜ੍ਹੀ ਲੰਬੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਆ ਪਾਸਪੋਰਟ ਬਣਾਉਣ ਦੀ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਵੇਖਿਓ, ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਆ ਤਾਂ ਕਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ, ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਹੀ ਨੌਲੇਜ ਭਰੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਇਸੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ, ਆਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪਿਆਰ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਓਗੇ। ਸੋ ਆਓ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੀ। ਦੋਸਤੋ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਗੂਗਲ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੋਏਗਾ। ਗੂਗਲ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਪਾਸਪੋਰਟ ਸੇਵਾ ਲਿਖਾਂਗੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਸਾਈਟ ਆਏਗੀ, ਇਸ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਾਂਗੇ, ਜੋ ਕਿ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੀ ਸਰਕਾਰੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਮਗਰ gov.in ਲੱਗਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਪਾਸਪੋਰਟ ਸੇਵਾ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਜੋ ਖੁੱਲ੍ਹ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ID ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਿਊ ਯੂਜ਼ਰ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਈਮੇਲ ID ਹੋਣੀ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਯੂਜ਼ਰ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਫੋਰਮ ਖੁੱਲ੍ਹ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਪਾਸਪੋਰਟ ਆਫਿਸ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਆਫਿਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਹੈ। ਗਿਵਨ ਨੇਮ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਸਕਦੇ ਜੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਨੇਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਸਰਨੇਮ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਈਮੇਲ ID ਦੇਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਅਕਾਊਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇਹ ਅਕਾਊਂਟ ਲੌਗਇਨ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ, ਡੂ ਯੂ ਵਾਂਟ ਯੂਅਰ ਲੌਗਇਨ ID ਟੂ ਬੀ ਸੇਮ ਐਜ ਈਮੇਲ ID, ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਯੈਸ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਈਮੇਲ ID ਆ ਜਾਏਗੀ। ਸੋ ਪਾਸਵਰਡ, ਦੋਸਤੋ ਪਾਸਵਰਡ ਪੋਲਿਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਪਾਸਵਰਡ ਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪਾਸਵਰਡ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਦਾ ਪਾਸਵਰਡ ਮਸਟ ਕੰਟੇਨ 1 digit 0 to 9, 1 lower case 8 to 10 ਔਰ ਅਪਰ ਕੇਸ 8 to 10 ਕਰੈਕਟਰ। ਇਟ ਕੈਨ ਕੰਟੇਨ ਮਿਨੀਮਮ 8 ਐਂਡ ਮੈਕਸੀਮਮ 14 ਕਰੈਕਟਰ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ, ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਤਰਜਮਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਨੁਮੈਰਿਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜੋ 0 to 9 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਇੱਕ ਛੋਟੀ ABC ਦਾ ਅੱਖਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੋ A to Z ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਅੱਖਰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੋ A to Z ਦੇ ਵਿੱਚ ABC ਦਾ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਪਾਸਵਰਡ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 8 to 14 ਅੱਖਰਾਂ ਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਾਸਵਰਡ ਆਪਣਾ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਹਿੰਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਬਰਥ ਸਿਟੀ, ਫੇਵਰੇਟ ਕਲਰ, ਫੇਵਰੇਟ ਕਰੈਕਟਰ, ਫੇਵਰੇਟ ਫੂਡ, ਫਸਟ ਸਕੂਲ, ਮੇਕ ਓ ਫਸਟ ਕਾਰ ਓਨਵਰ ਐਂਡ ਮਦਰ ਮਿਡਨ ਨੇਮ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਚੋਇਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਰਥ ਸਿਟੀ, ਜਿਵੇਂ ਬਰਥ ਸਿਟੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਰੈਕਟਰ ਡਿਸਪਲੇ, ਇਸ ਨੂੰ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਰਜਿਸਟਰ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋਗੇ। ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਇਸ ਪੋਰਟਲ 'ਤੇ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ, ਸੋ ਇਹਦੀ ਵੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਸਾਡੀ ਈਮੇਲ ID 'ਤੇ ਆਏਗੀ, ਜੋ ਈਮੇਲ ID ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਲੌਗਇਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਪਾਸਪੋਰਟ ਐਡਮਿਨ ਵੱਲੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮੇਲ ਆਈ ਹੈ, ਇਸ ਮੇਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਇੱਕ ਲਿੰਕ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ, ਇਸ ਲਿੰਕ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਕੇ, ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਲਿੰਕ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ID ਵੈਰੀਫਾਈ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ID ਭਰਾਂਗੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਬਮਿਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਯੂਅਰ ਅਕਾਊਂਟ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਐਕਟੀਵੇਟਡ ਸਕਸੈਸਫੁਲੀ,
इस विच दस दिता गया है कि तुहाडा जिहड़ा अकाउंट है सक्सैसफुली एक्टिवेट हो चुका है। दोस्तों इस लिंक ते क्लिक करके भी आपां इस आईडी नूं लॉगिन कर सकते हैं। सो इत्थे असीं करांगे जी जो असीं अपनी आईडी रखी है जी, सो कंटिन्यू नूं क्लिक करांगे जी। इस तो बाद जो असीं पासवर्ड रखिया है वह फिल आउट करांगे जी। स्पेशल करैक्टर भरांगे जी जो कि वड्डे अक्षरां च होना चाहिए है। हुण असीं लॉगिन करांगे जी। तो दोस्तों ये आई डी बन के साड़ी लॉगिन हो चुकी है। सो पासपोर्ट बनाउण लई अते रीइशू करन लई आपां इत्थों कर सकते हैं, जां असीं पुलिस वेरीफिकेशन सर्टिफिकेट करना होवे, किसी भी तरह की पासपोर्ट दे दफ्तर का काम होवे, उह इत्थों असीं अप्लाई कर सकते हैं। सो पासपोर्ट बनाउण लई जां पासपोर्ट नूं रीइशू करन लई साडे कोल पहली ऑप्शन आउंदी है एप्लीकेशन होम दे विच, जिस ते लिखा होया है अप्लाई फॉर फ्रैश पासपोर्ट रीइशू ऑफ पासपोर्ट। इस ते क्लिक करांगे। इस ते क्लिक करन ते अल्टरनेटिव वन नूं असीं चॉइस करांगे क्योंकि ऑनलाइन पासपोर्ट लई ये वरती जाती है। सो इस ते क्लिक करके साडे कोल इक दोस्तों उन्होंने आर पी ओ सैक्शन का पूछा हुआ है जिस दे विच सानू अपनी स्टेट देनी होगी। इस तो उपरंत असी अपनी डिस्ट्रिक्ट देवांगे जां कोई भी साडा जिला कोई भी आउंदा है डिस्ट्रिक्ट वो असी देवांगे। सो जिवें कि साडा अमृतसर शहर है सो असी अमृतसर नूं क्लिक करांगे। सो दोस्तों हुण साडे कोल खुल चुका है पासपोर्ट बनाउण वाला पेज जिस विच सारी जानकारी दिती है, जिवें कि तुसीं फ्रैश पासपोर्ट अप्लाई करना तुसीं इत्थे क्लिक करोगे, रीइशू ऑफ पासपोर्ट करना चाहो तुसीं इत्थे क्लिक करोगे। सो दोस्तों फ्रैश पासपोर्ट अज तुहानूं दस रहे हां कि किवें अप्लाई हुंदा है। उस तो बाद आपां जे नॉर्मल करना चाहिए नॉर्मल ते क्लिक करांगे, तत्काल करना चाहिए ते तत्काल, सो आपां नॉर्मल ते क्लिक करते हैं। दोस्तों ये ऑप्शन है 36 पेजां वाला पासपोर्ट अते 60 पेजां वाले पासपोर्ट। दोस्तों इस पासपोर्ट दे विच फर्क सिर्फ इन्ना हुंदा है पेजस का अते नाल दी नाल ही फर्क हुंदा है फीस का। 36 पेजां वाले पासपोर्ट की सरकारी फीस जो कि 1500 हुंदी है, 60 पेजां वाले पासपोर्ट की जो कि सरकारी फीस है दोस्तों 2000 हुंदी है। सो आपां नॉर्मल पासपोर्ट अप्लाई करांगे 36 पेजां वाला। इस तो बाद सानूं नैक्सट उत्ते क्लिक करना होगा। दोस्तों ये साडे कोल हुण सारा फॉर्म खुल चुका है, इस दे विच बड़े ध्यान देना एप्लीकेंट की डिटेल भरनी होगी। तो दोस्तों ये साढ़े को पेज जो फॉर्म खुल चुका है पासपोर्ट का, सो इस नूं बड़े ही ध्यान दे नाल भरन की जरूरत होगी एप्लीकेंट डिटेल्स नूं। सो इस दे विच सब तो पहला जिवें दस्या है गिवन नेम देना है, इस दे विच असीं गिवन नेम देवांगे, उस तो बाद सरनेम देवांगे जी, उस तो बाद मेल ट्रांसजेंडर फीमेल तुसीं अपना जो जेंडर है वह देना होएगा। दोस्तों इस तो बाद एक सवाल पूछा जाता है कि तुसी किसी होर नाम दे नाल जाने जाते हो, इसका जवाब है नो। हैव यू एवन चेंज योर नेम, कि तुसी कभी अपना नाम बदलिया है। इस तो बाद डेट ऑफ बर्थ की वारी आती है, सो दोस्तों वो भी तुसी भर सकते हो। उस तो बाद उन्हें पूछा है कि तुहाडा जन्म भारत तो बाहर है, नहीं उन्होंने कहा कि तुसी अपना बर्थ प्लेस भरनी है, जिमें कि मेरा अमृतसर है, जां तुसी अपना कोई भी पिंड दा नाम उस तो बाद पा के पंजाब भी लिख सकते हो। उस तो बाद उन्हें स्टेट पूछी है जी किहड़ी स्टेट च जन्म होया वो दसनी होएगी, डिस्ट्रिक्ट दसनी होएगी, ते तुहाडा मैरिटल स्टेटस की है, सिंगल जी सैपरेट जी मैरिड जी डिवोर्सी जी जो भी है वो तुहानूं दसना, तुसीं इंडिया दे सिटीजन कदों तो जे बाय बर्थ तो। दोस्तों ये ऑप्शन आती है पैन की तो वोटर आई डी की, जे तुहाडे कोल वेरबल है तो तुसीं भर सकते जे खाली भी छड्ड दोगे तो कोई गल नहीं। इस तो बाद आता है इंप्लॉयमेंट टाइप, तुसीं काम धंधा की करते हो, गवर्नमेंट की इंप्लॉयड हो ठीक है जी, प्राइवेट हो, होम मेकर हो, नॉट इंप्लॉयड हो, जो भी हो तुसीं अपना सैल्फ इंप्लॉयड है तुसीं अपना तो स्टेटस भर सकते हो। सो इस तो बाद उन्होंने पूछा है कि तुहाडा कोई स्पाउस जां तुहाडा कोई पेरेंट्स गवर्नमेंट की नौकरी करता है, सो नो। क्वालिफिकेशन बड़ा ही खास एक पहलू है जी पासपोर्ट बनाने विच,
जी तुसी सत्तवीं और लैस तो क्लिक करते जां तुसी अठवीं नौवीं स्टैंडर्ड का करते हो तां तुहाडा पासपोर्ट ईसीआर बनेगा। टेंथ एंड अबव और ग्रेजुएशन एंड अबव तो क्लिक करन ते ही तुहाडा पासपोर्ट ईसीएनआर बनेगा जी। हुण उन्होंने अगला सवाल पूछा जाए कि एप्लीकेंट एलिजिबल हैगा या नॉन ईसीआर कैटागरी लई, सो दे लई आपां यस ते क्लिक कीता। इस तो बाद आंदा है कि कोई तुहाडे मार्क, जे तुहाडे शरीर ते कोई मार्क हैगा या तां तुसी उहदे बारे दस सकदे हो। इस ते आधार कार्ड नंबर भरना होएगा जे तुहाडे कोल हैगा या। हुण इस नूं नैक्सट बटन नप्पांगे। इस दे विच सानूं फैमिली डिटेल देनी होगी जिमें कि फादर नेम दा फर्स्ट नेम, इत्थे सरनेम देना होएगा जी। इस कॉलम दे विच मदर नेम आउंदा जी, मदर दा फर्स्ट नेम, एंड जे उहनां दा कोई सरनेम हैगा तां उहनां दा। अगला जिहड़ा पॉइंट है ये आ जांदा जी लीगल गार्डियन दा। जे किसी ने कोई बच्चा जिवें अडोप्ट कीता हुंदा है तो उहनां दा इत्थे नाम आ सकदा, जे नहीं हैगा तां कोई गल नहीं। सो इस तो बाद आउंदा है जी स्पाउस दा। तुसी जे मैरिड हो तां अपनी स्पाउस दा नाम इस दे विच दे सकदे हो अते हेठले खाने दे विच सरनेम दे सकदे हो। इस तो बाद नैक्सट ते क्लिक करांगे जी। प्रेजेंट रेजिडेंशली एड्रैस, सो इज़ यूअर प्रेजेंट एड्रैस आउट ऑफ इंडिया, इनू आप नो करांगे जी। तो इतने अपना एड्रैस भरांगे जी, जो भी साडे घर का है, जो साडे प्रूफ के उत्ते दिता होया है, जिमें कि साडे आधार कार्ड से, जां साडे वोटर कार्ड से, जां साडे ड्राइविंग लाइसेंस से, जो भी एड्रैस दिता होएगा उसनों असी सेम टू सेम उस ही तरह इतने फिल करांगे। इस तो बाद आता जी टाउन तो सिटी कहड़ा है तुहाडा जी, आप वो भरना हुंदा है जी, इलाका भी भर सकते हैं। इस तो बाद अपनी स्टेट, ठीक है जी। फिर ये जिहड़ा कॉलम आ जाता है ये असी अपना थाना भरना हुंदा है जी, जिथे साडी पुलिस इनकुआरी आनी हुंदी है। ये पिन कोड वाला कॉलम है जी। इस विच असी अपना मोबाइल नंबर दे सकते हैं जी। इस तो बाद ईमेल आई डी दे सकते हैं जी, जिस ईमेल से सानू नाल दी नाल सारी जानकारी मिलती जाऊगी साढ़े पासपोर्ट का की प्रोसैस चल चुका है। सो उन्होंने पूछा कि तुहाडा जिहड़ा प्रेजेंट एड्रैस इंडिया का यही है, जिहड़ा तुहाडा प्रेजेंट एड्रैस है वो जिहड़ा है वह सेम है। इस पर भी जैस से क्लिक करांगे अते नैक्सट से क्लिक कर लेंगे। हुण जी आपां ओके नूं क्लिक करन तों बाद साढ़े को आ गया जी एमरजेंसी कॉन्टैक्ट। एमरजेंसी के किसनों कॉन्टैक्ट करना, इस विच तुसी अपना नंबर भी पा सकते हो या अपने फादर साहब का या ब्रदर का किसी का भी पा सकते हो। नेम दसना होएगा जी तो फोन नंबर दसना होएगा, उन्हां दी ईमेल आई डी भी आपां पा सकते हैं। टैलीफोन भरना कोई ज़्यादा जरूरी नहीं हुंदा जी, उसमें असी स्किप भी कर सकते हैं। इस ते असी ईमेल आई डी भरनी हुंदी है जी, जिस ते सानूं सारी जानकारी मिल सके। ਇਹ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਨੈਕਸਟ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਜੀ ਕੋਈ ਆਈਡੈਂਟੀ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਇਸ ਦਾ ਜਵਾਬ ਸਾਡਾ ਨੋ ਹੋਵੇਗਾ ਜੀ, ਇਸ ਦਾ ਜਵਾਬ ਸਾਡਾ ਨੋ ਹੋਵੇਗਾ ਜੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੀ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੀ ਕੋਈ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪਾਸਪੋਰਟ ਇਸ਼ੂ ਹੋਇਆ, ਜੇ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਡਿਟੇਲ ਦਿਓ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਡਿਟੇਲ ਨੋਟ ਅਵੇਲੇਬਲ। ਡਿਟੇਲ ਨੋਟ ਅਵੇਲੇਬਲ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ। ਕਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਾਸਪੋਰਟ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਮ ਮਿਲਿਆ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਨੋ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਨੈਕਸਟ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਦਰ ਡਿਟੇਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਹੀ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਨਾ ਆ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਜਵਾਬ ਨੋ ਹੈ, ਸੋ ਮੈਂ ਨੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ।
ये जरा सा पेज आ गया जी, इस तरह से साढ़े पासपोर्ट की फॉर्मेट होएगी। इस दा पासपोर्ट जो टाइप पी होएगा जी, एंड ये साडा सरनेम होएगा जी, तुहाडा गिवन नेम होएगा जी, नैशनैलिटी आएगी, डेट ऑफ बर्थ आएगी, बर्थ ऑफ प्लेस आएगी, एंड साडे फादर का नाम, मदर का नाम, स्पाउस का नाम, एड्रैस, सारा कुछ ही असी बड़ा बरीकी दे नाल असी चैक करना है। जे किसी दे विच भी कोई गलती होवे तां असी प्रव्यू ते जाके असी उहनूं करैक्शन कर सकते हैं साडे एड्रैस विच किते भी, नहीं तो जे साडा ठीक है फिर असी नैक्सट ते क्लिक करांगे। नैक्सट ते क्लिक करन तों बाद फिर अगली विंडो खुलेगी। सब तो पहले ये जानकारी बड़ी ही ब्रीफ तरीके दे नाल प्लीज़ इन जरूर चैक कर लियो, फिर ही नैक्सट ते क्लिक करियो। नैक्सट ते क्लिक करते हैं जी। हाँ जी, हुण सैल्फ डेकलारेशन फॉर्म आएगा जी, जो कि असी आधार कार्ड तों कर सकते हैं जी। दूसरी कॉलम भी आप आधार कार्ड यूज़ करांगे, इतने जैस से प्रेस करांगे, हेठले दिते हुए नंबर से सानू सारी जानकारी जी मैसेज के थ्रू मिलेगी। यदि जी कॉस्ट है 50 रुपए है, जो कि साढ़े को पासपोर्ट दफ्तर के ले जाएगी, एंड प्लेस के जितों असी भर रहे हैं वो आएगा, जिवें असी अमृतसर तो भर रहे हैं अमृतसर आएगा। डेट ऑटो जनरेटड होंगी है, एग्री करके तो फॉर्म को सबमिट करांगे जी। इस तो बाद ये आ गया जी साढ़े को पेमेंट एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट का, इस पर क्लिक करांगे जी। इस तो बाद दो तरह की पेमेंट इस दे विच लई जांदी है जी, एक तो ऑनलाइन जिवें नैट बैंकिंग, डेबिट कार्ड, क्रैडिट कार्ड सारी इस एक्सैप्ट होंदी है। दूजी होंदी है जी चलान पेमेंट, वो जी पेमेंट होंदी है जी वो SBI बैंक दे विच जाके चलान भरिया जाता है। सो मैं तुहानूं ये रेकमेंड करांगा कि तुसीं ऑनलाइन पेमेंट वाला करो, तां जो वधिया तरीके दे नाल प्रोसैस हो सके एप्लीकेशन उस वेले। सो नैक्सट ते क्लिक करते हैं जी। सो इस तो बाद उन्होंने जानकारी दी है, नैक्सट ते फिर आप क्लिक करांगे शेड्यूल अपॉइंटमेंट की। नैक्सट से क्लिक करने तो बाद इस दे विच दवांगे जी PSK अमृतसर, क्योंकि इत्थे ही अपॉइंटमेंट अटेंड होंदियां ने। PSK अमृतसर तो बाद ये जिहड़ी जी डिस्प्ले करैक्टर, ये सानू बड़े ही ध्यान दे नाल वड्डे अक्षरां दे विच भरने पैणगे, इन्हां नू बड़े ही ध्यान देना पड़ो ताकि कोई भी गलती ना हो। हाँ जी, इस तो बाद आ जाती है गल अपॉइंटमेंट की, ये आ गई वो फीस का स्ट्रक्चर कि 1500 रुपया आएगा। ये जिहड़े तुसी ग्रीन वाले वेख रहे हो इस दे विच सानू अपॉइंटमेंट मिल सकती है, तो रैड वालियां दे विच बिल्कुल भी ये डेट साडे नहीं मिल सकती। सो असी डेट सिलेक्ट करते हैं 6 तरीक, 6 तरीक साडी सिलेक्ट हो गई है जी 5वें महीने की। हुण असी पे एंड बुक अपॉइंटमेंट ते करांगे। इस ते सब तो पहला ऑप्शन आउंदी है जी नैट बैंकिंग की, नैट बैंकिंग दे विच सब तो पहला SBI दी आ रही है जी होवे, ठीक है जी। जे तुसी किसी होर बैंक की यूज़ करते हो, बैंक जिहड़े चार्ज लगेगा 6 रुपए। इस तो बाद आ जाती है जी कार्ड पेमेंट की, कार्ड पेमेंट की भी जिहड़े आ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का कोई चार्जस नहीं होएगा, किसी होर बैंक का करते तो भी कोई नहीं होएगा, और क्रैडिट कार्ड के 26 रुपए 55 पैसे तुहानू लागू होणगे, UPI पेमेंट का कोई चार्जस नहीं होणगे। तो दोस्तों ये पेमेंट ऑप्शन है, इस दे थ्रू तुसी अपनी पेमेंट कर सकते हो। इस थ्रू जो तुहाडी पेमेंट सक्सैसफुली हो जाएगी उस तो बाद तुहानू एक बैक विंडो ते तुसी चल जाओगे अपने आप। सो उत्थे जाके एक पेज तुहाडे आ जाएगा जिन्हों तुसी प्रिंट कर लेना है, कढ लेना, वो ही पेज के उत्ते तुहाडी सारी जो जानकारी तुहाडे वल्लों दित्ती उहदे ते होएगी। उसका सैंपल भी तुसी स्क्रीन पर चैक कर सकते हो कि किवें दा उहदा हुंदा, उसते सारी ही डिटेल जो तुहाडे द्वारा भरी गई वो हुंदी है, अते फीस का स्ट्रक्चर हुंदा है कि 1500 फीस जिहड़ी है तुहाडी पेड हो चुकी है, अते नाल दी नाल ही उत्ते टाइम दस्या हुंदा है कि किन्ने टाइम ते तुसी उत्थे पहुँचना है, एंड नाल दी नाल तुहाडा जो भी उत्थे दा अपॉइंटमेंट टाइम हुंदा वो भी उहदे ते दित्ता हुंदा उस। सो दोस्तो ये साड़ी पासपोर्ट बनाउन दी जानकारी। सो इस दे नाल तुसी अपने प्रूफ लैके जा सकते हो, जिवें कि आधार कार्ड हो गया, बैंक की कापी होगी, तुहाडा ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, वोटर ID होगी, अते तुसी अपना 10th का सर्टिफिकेट लैके जा सकते हो। जे तुसी मैरिड हो तो अपना मैरिज का सर्टिफिकेट लैके जा सकते हो, वो सारे ही प्रूफ जो तुहाडे को है वो तुसी अपना नाल लैके जा सकते हो, क्योंकि सारे ही ओरिजिनल प्रूफ उत्थे तुहानू दिखाउणे पैणगे, अते फिर वो तुहाडे पासपोर्ट की फोटो लैणगे, तुहाडे फिंगरप्रिंट लैणगे, ते तुहानू एक स्लिप देणगे, जिस तो बाद तुहाडी पुलिस वेरीफिकेशन होएगी, अते तुहाडे घर तुहाडा पासपोर्ट बाई कोरियर आ जाएगा।
दोस्तों ये सारी वो जानकारी जिस दे नाल तुसी अपना घर बैठे पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हो। सो सारी वीडियो दे विच बड़ी बरीकी दे नाल तुहानू दस्या गया कि किवें तुसी पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हो। सो हुण तुसी अपना पासपोर्ट आप अप्लाई करना है ते मैनू कमेंट विच दसना कि वीडियो किवें दी लगी है। जे वीडियो वधिया लगी है ते इसनू शेयर जरूर करियो। जे तुसी चाहुंदे हो कि तुहानू नॉलेज भरियां वीडियो इस तरह ही इस चैनल ते मिलदियां रहन तां इस चैनल नू सबसक्राइब करो, नाल दी नाल ही बैल आइकन नू जरूर प्रेस करो तां कि तुहाडे नोटिफिकेशन ते सिद्धियां साडियां वीडियो पहुँच सकन ते आउण वाले टाइम ते असीं इदां दीआं नॉलेज वालीआं वीडियो तुहाडे लई लै के हाज़र हुंदे रहोंगे। इस दे नाल ही जान दी इजाज़त दो, सारिआं नू प्यार भरी सति श्री अकाल जी।